दोस्तों जब हॉलीवुड वालों को हम लोगों की फाड़नी होती है ना, तो फिर वो किसी भी जानवर पे कुछ भी अंडरस्टैंड वाले आवाज बना के उसके ऊपर चिपका देते हैं, चाहे वो उसकी आवाज हो या ना हो। जैसे कि तुम टीरेक्स की आवाज को ही देख लो, हॉलीवुड वाले इसकी आवाज कुछ इस तरह सुनाते हैं। तो मैं आपको बताऊं, ये टीरेक्स की असली आवाज है ही नहीं, क्योंकि उस टाइम हॉलीवुड वाले थे ना डायनासोर को देखने गए थे कि वो कैसे चिल्लाते हैं। हाँ, पर अगर आपको एआई के द्वारा टीरेक्स की आवाज सुननी है तो मैं आपको सुना सकता हूँ, जो कि ये है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।